के बारे में हक बयान करने के लिए यहाँ पे आए हैं कि जी हम हक पे हैं, हम सच पे हैं, और हमारी ये कोशिश थी कि आपने ये दोनों पार्टियों ने रिक्वेस्ट किया है जी कि एक जगह हम बैठ के बात करना चाहते हैं कि लोगों तक हक पहुंचे, इसलिए हमने ये यहाँ पे एहतमाम किया है। आप दोनों से मेरी रिक्वेस्ट है कि जिस घर में हम आए ना, हाजी साहब का ये घर है, उनका मोहल्ला है, इस बात का खास ख्याल रखना है, खास ख्याल रखना है इस बात का कि यहाँ पे एक तो ये पहले मैंने रिक्वेस्ट की थी दोनों पार्टियों से कि किसी के पास असला नहीं होना चाहिए, ठीक, किसी के पास है तो नहीं, क्यों जी, अगर किसी के पास, अगर किसी के पास किसी भी वक्त साबित हुआ उससे फिर मेहमान वाला सलूक नहीं होगा, अगर साबित होगी किसी से भी और कोई लिहाज नहीं होगा, ये ऐसी बात है। बाकी बाकी जो है आपने ये जो शराइत तय की है ये आप दोनों मुनाजर और आपके जो सदर मुनाजर होंगे ये आपने मामला तय करने हैं कि आपने शराइत पे अमल करना है, क्योंकि हमारी ये इसकी जिम्मेदारी नहीं है। दूसरी ये कि आपने गुफ्तगू के हवाले से जो गुफ्तगू शाह साहब की मर्जी है, जिस तरीके से मर्जी है वो करते हैं या जिस तरह आपकी मर्जी आप करते हैं, इस पे भी हमें कोई एतराज नहीं होगा, लेकिन एक बात जो है कि कोई बंदा भी किसी तरफ से भी एक उंगली भी नहीं उठाएगा, हाथापाई की इजाजत नहीं है, ये मतलब कभी ऐसा माहौल बन जाता है ना, आप मेरा ये पहले तजर्बा नहीं है मुनाजरे का, लेकिन कभी ऐसा हो कि जनाब जरा सी बात हो तो उठ के जनाब तो बाजू ऐसे नहीं, नहीं है, ऐसी होगी तो सुने ना, अगर ऐसी कोई बात होगी तो फिर हमारे दोस्त जो है ना जो बैठे हैं जिन्हें मैंने बैठा दिया है फिर वो हरकत में आएंगे,
आप गुफ्तगु में एक दूसरे को जिस अंदाज में से मर्जी वो गुफ्तगु करें, नहीं नहीं वो तो इखलाकी, वो तो इखलाकी दायरे के अंदर आके बात कर रही है ना, वो तो आपके आपस में है। और आपकी जो ये अच्छा, एक ये कि दोनों पार्टियां अगर अपने अपने जो 10 बंदे उनका तारफ अगर मनाजर तय इजाजत ही नहीं है, ये शरायत आपकी तरफ से पढ़ रहे हैं कि इधर से पढ़ लेंगे, यहाँ से पढ़ते हैं, आप पढ़े आप पढ़े पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ميز الخبيث عن الطيب والصلاة والسلام على محمد المصطفى صاحب التاج والمعراج والمطاع وعلى آله وصحبه وأزواجه وأولياء أمته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحبه يا سيد الله الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين وعلى آله وصحبه يا مولانا أبو الحسن علي। سامعین محترم, جس طرح کے آپ تمام ہی یہاں کے شرکاء کو معلوم ہے کہ آج گفتگو کے حوالے سے فریقین کے درمیان یہ آج کی یہ پروگرام کو یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے, سب سے پہلے میں جو کھڑا ہوا ہوں یہ تو سب کو معلوم ہے کہ آج یہاں پہ گفتگو ہونی ہے, مناظرہ ہونا ہے دو مسلکوں کے درمیان, مسلک حقہ آل سنت و جماعت حنفی بہنوی اور دیگر دوسری جانب سے غیر مقلدین آل حدیث وہابی۔ میں شرائط پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں چونکہ شرائط پہلے سے طے ہو چکی ہے دونوں کے درمیان, دونوں فریقین کے درمیان, میں صرف شرائط پڑھ رہا ہوں تاکہ فریقین کو یاد آنی ہو جائے اور ان شرائط کے اندر رہ کر گفتگو کریں۔ موضوع مناظرہ, سنی بریلوی علماء کا یہ دعویٰ ہے کہ غیر مقلد آل حدیث مذہب گستاخ مذہب اور ان کی گستاخانہ عبارات کی وجہ سے ان پر کفر لازم ہے۔ غیر مقلدین آل حدیث علماء کے دعویٰ ہے کہ آل سنت بریلی علماء کے عقائد کفر ہے۔ شرائط میں سے پہلی شرط, مناظرہ کے پہلے 2 میں سنی مناظر اپنا دعویٰ پیش کرے گا اور آل حدیث مناظر اس کا دفاع کرے گا, اس کے بعد 15 کا وقف ہوگا اور پھر اگلے 2 میں حدیث مناظر اپنا دعویٰ پیش کرے گا اور سنی مناظر اس کا دفاع کرے گا۔ اس سے پہلے یہ آپس میں طے کر لیں, چونکہ پہلی ٹرم کے اندر یہ بریلوی مناظر یعنی یہ مدعی ہوں گے اور آپ مجیب ہوں گے, تو اس حوالے سے پہلی اور آخری گفتگو جو ہے تو وہ بریلوی مناظر کی ہوگی, اور دوسری ٹرم کے اندر پہلی اور آخری گفتگو آپ لوگوں کی ہوگی, تو اس حوالے سے یہ بھی ذہن میں ہونا چاہیے کہ آخری جو 10 منٹ ہوں گے وہ ان 6 کے علاوہ ہوں گے, 2 کے علاوہ یہ پورا پیریڈ بن جاتا ہے تقریباً 2 10 منٹ, تو اس طور پہ ٹائم کیپر بھی معین کر دیے گئے ہیں ہماری جانب سے محترم علامہ میر ظہیر قادری صاحب اور آپ لوگوں غیر مقلدین آل حدیث کی جانب سے, کیا نام ہے جناب؟ محمد افضل صاحب, کہ آپ لوگوں کی جانب سے ٹائم کیپر ہیں, اور تو اس طور پہ یہ اس کی وضاحت ہوگی۔ چلیں ٹھیک, نمبر 2, دونوں طرف سے قرآن و حدیث کے علاوہ فریق مخالف کے معتمد علیہ علماء کے اقوال اور عبارات بطور حجت پیش کی جا سکیں, تاہم اپنے علماء کے اقوال کو مسترد کرنے سے پہلے لازم ہوگا کہ ان پر حکم شریع وارد کیا جائے۔ نمبر 3, دونوں فریق اپنے دعویٰ کے مطابق انہی علماء کی گستاخانہ عبارات اور عقائد پیش کر سکیں گے جن کی مسلک میں کوئی واضح حیثیت ہو, لہذا آل سنت بریلوی مناظر آل حدیث مسلک کے ایسے علماء کی عبارات پیش کرے گا جن کی آل حدیث مسلک میں واضح پہچان اور تعارف ہو, اسی طرح آل حدیث مناظر آل سنت بریلوی کے ان علماء کی عبارات پیش کرے گا جن کی مسلک میں واضح حیثیت ہو, غیر معتبر علماء کی عبارات قابل قبول نہ ہوں۔ شرط نمبر 4, اگر کوئی فریق کسی متنازع عبارت یا شخص کو نہیں مانتا تو اس کو اس عبارت اور اس کے قائل کے بارے میں حکم شریع واضح کرنا ہوگا۔ نمبر 5,
مناظرہ دو اشخاص افراد کے درمیان نہیں بلکہ دو مسلکوں کے درمیان ہے، لہذا دونوں طرف سے کسی مناظر کا انفرادی موقف تسلیم نہیں کیا جائے گا، بلکہ اس مسلک کے معتبر علماء کا نظریہ ہی جماعتی موقف قرار پائے گا. نمبر 6، ایک وقت میں صرف ایک ہی موضوع کو زیر بحث لایا جا سکتا ہے. نمبر 7، اگر کسی عبارت کو سپرومستی سے مقیف ثابت کر دیا جائے تو اس پر بحث نہیں ہوگی، تاہم سپرومستی کی کیفیت کو ثابت کرنے کے لیے بحث ہوگی. شرط نمبر 8، اگر زیر بحث عبارت پر مخالف مناظر متعی کے علماء کی ایسی ہی عبارت پیش کر دے تو وہ زیر بحث عبارت قابل بحث نہ رہے گی. شرط نمبر 9، اگر کوئی عبارت مسئلہ وحدت الوجود پر مبنی ہوئی تو ضرور زیر بحث لائی جائے. شرط نمبر 10، مناظر اور صدر مناظر کے علاوہ کسی شخص کو بولنے کی اجازت نہ ہوگی. صدر مناظر شرائط پر پابندی کروانے کے لیے ہی بول سکتا ہے، تاہم صدر مناظر زیادہ دیر بحث نہیں کر سکتا. مخالف مناظر کے شرائط پر عمل درآمد نہ کرنے کی صورت میں منتظم افراد حائل ہو سکتے ہیں، جبکہ معاونین آپس میں آہستگی سے گفتگو کر سکتے ہیں. مناظرہ میں مخل ہونے والے شخص کو محفل سے نکال دیا جائے گا. کوئی مناظر مخالف مناظر کے وقت میں نہیں بولے گا بلکہ اپنی باری پر اعتراض کرے گا، تاہم درمیان میں کوئی حوالہ طلب کیا جا سکتا ہے. شرط نمبر 11، دونوں طرف سے بشمول مناظرین، یہ شرط چونکہ طے ہو چکی ہے پڑھنے کی میرے خیال میں ضرورت افراد کے حوالے سے کہ کتنے افراد ہونے چاہیے. شرط نمبر 12، اپنے ساتھ مقام مناظرہ میں کسی قسم کا آتشین وغیرہ آتشین اسلحہ لے جانے کی ہرگز اجازت نہیں ہوگی، اگرچہ یہ بھی چیکنگ ہو چکی، تاہم جو آرگنائزر ہیں انہوں نے پہلے اعلان کر دیا ہے کہ کسی کے پاس اگر کوئی کسی قسم کا اسلحہ دوران گفتگو نکل آیا تو پھر اس کے ساتھ مہمان والا سلسلہ یا مہمان والا سلوک نہیں کیا جائے گا. وہ کیا سلوک ہوگا، ہماری جانب سے ہو تو آپ دیکھ لیں گے، آپ کی جانب سے ہو تو ہم دیکھ لیں گے، کوئی بات نہیں، پھر وہ انشاءاللہ اس وقت ہی فیصلہ کر دیا جائے. نمبر 13، مناظرہ کی آڈیو اور ویڈیو ریکارڈنگ اور نیٹ کی اجازت ہوگی، تاہم مناظرہ سے قبل دونوں طرف سے حلفی اقرار کیا جائے گا کہ بعد از مناظرہ کسی قسم کی ایڈیٹنگ یا مکسنگ نہیں کی جائے. شرط نمبر 14، اگر فریق اول اپنا وقت پورا کرنے کے بعد ایسے حالات پیدا کر دے کہ جس سے مناظرہ ممکن نہ ہو یا مناظرہ سے فرار اختیار کرے تو وہ بطور جرمانہ انتظامیہ کو 2,00,000 روپے کا چیک دے گا، جو خلاف ورزی کی صورت میں فریق ثانی کو دیا جائے گا. تاہم اگر فریق ثانی کی طرف سے مذکورہ شرائط پر کاربند نہ رہنے کی صورت میں مناظرہ جاری رکھ سکنا ممکن نہ ہوا تو اس میں فریق اول کی کوئی ذمہ داری نہ ہوگی. اس بات کا فیصلہ انتظامیہ کرے گی کہ فریقین میں سے کون شرائط سے کوتاہی کر رہا ہے. نیز اگر فریق مخالف درمیان مناظرہ دعویٰ کے مطابق موقف تسلیم کر لیتا ہے تو مناظرہ قبل از وقت بھی ختم کیا جا سکتا ہے. شرط نمبر 15، درمیان گفتگو اگر کوئی مناظر اپنا وقت کسی جواب کی طلب کے لیے فریق مخالف کو دیتا ہے تو وہ اس کے وقت میں پہلے جواب دے گا پھر اپنی گفتگو کرے گا، جواب دینے سے پہلے وہ اپنی گفتگو شروع نہیں کر سکتا. شرط نمبر 16، مقام مناظرہ پر امن و امان کی ذمہ داری آرگنائزر پر ہوگی، تاہم وہ اپنی سہولت کے لیے دونوں طرف سے جس طرح کی گارنٹی لینا چاہیں لے سکتا ہے. شرط نمبر 17، مناظرہ کا فیصلہ سامعین پر چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ کس کے موقف کو صحیح اور کس کو غلط تسلیم کرتے ہیں. شرط نمبر 18، مناظرہ کے دوران ماشاءاللہ سبحان اللہ جیسے الفاظ کہے جا سکتے ہیں. نمبر 19، حوالہ اصل کتاب سے پیش کیا جائے گا. یہ وہ شرائط ہیں کہ جو فریقین کے درمیان پہلے سے طے شدہ ہیں، میں نے ان کو پڑھ دیا ہے، تاہم اس سے پہلے میں ایک اناؤنسمنٹ ضروری سمجھتا ہوں کہ میں اپنی طرف سے اپنے مناظر، صدر مناظر اور معاون مناظر کا اعلان کر رہا ہوں، اس کے بعد آپ بھی کر دیں اور ساتھ آپ ان کی طرف نشاندہی کر کے آپ ان کا تعین بھی کر دیں. تو ہماری جانب سے یعنی مسلک حق آل سنت و جماعت بریلوی علماء کی جانب سے ہمارے مناظر ہیں مناظر اسلام قاطع شرک و بدعت، پاسبان مسلک حق آل سنت مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد حنیف قریشی صاحب مد ذلہ، اور ان کے معاون مناظر ہوں گے جناب خطیب السادات مجاہد آل سنت پروردہ نگاہ ابو الخیر جناب سید امتیاز حسین شاہ صاحب قاسمی مدرس جامعہ نظریہ ضیاء العلوم، اور صدر مناظر کے لیے
बंदे नाचीज नजीर अहमद कुरैशी कादरी मुदर्रस जैली शाह जामिया रिजविया ज़ियाउलूम जामिया मेहरिया ज़ियाउलूम, ये हमारी जानब से और ताहम ये हमारी तरफ से सदर मुनादर मुनादर और किबला शाह साहब मोहम्मद मुनादर किबला मुफ्ती साहब मुनादर और बंदे नाचीज सदर मुनादर के आज की इस महफिल में फराइज सर अंजाम दे। तो शरायत मैंने गालबन पढ़ दी है, अब दोबारा शरायत पढ़ने का टाइम चूंकि बेस्ट होगा, अगर आपने कोई इजाफी बात करनी हो तो वो कर। وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين خصوصا على أهل الحديث الذين يعتقدون بتوحيد الله تعالى ويتمسكون بسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم وينتهلون الشرك والبدع بحمد الله أما بعد میرے مد مقابل صدر مناظر صاحب نے शरायत आपके सामने पड़ी है। चौधरी इम्तियाज साहब ने इब्तिदा में बड़ी बेहतरीन बात की थी कि दोनों फरीक अखलाक की पाबंदी करें, लेकिन इब्तिदा में ही कुछ आसार गलत नजर आ रहे हैं। शरायत का वर्का उनके सामने था, उनकी जुबान से लफज वहाबी इस्तेमाल हुआ है। अगर तो आप इस बात से रुजू करते हैं तो बड़ी बेहतर बात है, वगरना मैं अपने मुनाजिर साहब को कहूंगा कि वो भी आपको मुर्जी जहमी मोतादली वजूदी रजाखानी कहें, लेकिन हम ऐसा नहीं चाहते। एक तो ये बात, दूसरी बात यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मुस्लिमून अला शुरूतिहिम, मुसलमान वो है जो अपनी शर्तों का पाबंद हो। इंशाल्लाह हम अपनी शर्तों के पाबंद हैं और पाबंद रहेंगे और आपसे भी इसी तवक्को की हमें उम्मीद है। दूसरी बात यह है कि इसमें एक शर्त है कि फरीकैन मुनाजरा से कबल हल्फिया इकरार किया जाएगा कि बाद अज मुनाजरा किसी किस्म की एडिटिंग या मिक्सिंग ना की जाएगी। तो मैं अपनी टीम की तरफ से हल्फन इस बात का इकरार करता हूं कि हमारी तरफ से ऐसा कोई भी अमल नहीं होगा। तो आपको भी खड़े होकर इस शर्त के मुताबिक हल्फिया इकरार करना पड़ेगा। बिहम्दिल्ला हम हल्फन इकरार करते हैं कि हमारी जानब से आलुल हदीस असली अहले सुन्नत की तरफ से ऐसी कोई शरारत नहीं होगी। दूसरी बात कि मुनाजरा का सदर जो है हाफिज मोहम्मद उमर सिद्दीक मेरा नाम है, गुजावाला से वाबस्तगी है, जामे मोहम्मदिया गुजावाला में खतीब हूं और दारुल तखस्सुसी वल इफ्ता में अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए किराम को तखस्सुस और इफ्ता की मशक करवाता हूं। हमारी तरफ से तौहीद व सुन्नत के अलमबरदार काते शिर्क व बिदत डॉक्टर प्रोफेसर सैयद तालिब रहमान शाह साहब वो मुनाजिर होंगे, आपके सामने तशरीफ फरमाए और उनके जो मुआविन है दो, पहले मुआविन है काते शिर्क व बिदत अलमबरदार तौहीद व सुन्नत हजरत मौलाना मोहम्मद सफदर उस्मानी साहब, ये बुजुर्ग तशरीफ फरमा है। उनके साथ मुहक्किक शहीर फाजिल नबील हजरत अल्लामा गुलाम उस्मान जहीर अमनपुरी साहब तशरीफ फरमा है। ये अल्हम्दुलिल्लाह जामिया असरिया जेहलम में पढ़ाते हैं, आपके सामने जलवा फरोज है। ये हमारी तरफ से हमारे मुनाजिर के साथ बतौर मुआविन होंगे। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमारा ये प्रोग्राम आज का अपने दीन की सरबुलंदी के लिए तौहीद व सुन्नत के लिए और शिर्क व बिदत रद्द मजहब बद मजहब की तरदीद के लिए कबूल फरमाए और आप साथियों से भी हमें खैर की तवक्को है। इसलिए मैं आपसे ये मुतालबा करूंगा कि आप खड़े होकर सदर मुनाजिर साहब अपनी पार्टी दीन की तरफ से हल्फन इकरार करें कि हमारी तरफ से कोई ऐसा अमल मिक्सिंग का नहीं होगा। अच्छा, एक एक रिक्वेस्ट ये है कि सारे दोस्त मोबाइल अपना या बंद कर दें या साइलेंट मोड पे लगा दें, किसी के साइलेंट पे लगा दें, किसी के मोबाइल की आवाज ना आए, डिस्टर्ब होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये इन्होंने अलफ का कहा है जी कि आप खड़े हो के अलफ करना है, चूंकि ये मैंने पहले कहा है कि शरायत की मुत्तफिका जो है पहले से आपस में तय हो चुकी है और शरायत के आखिर में सहन हो चुका है दोनों फरीकों का, ये आखिर में सहन मौजूद है।
तो अगरचे इसको जरूरी तो काम फिर भी हम अपनी तरफ से हर किस्म की तसल्ली देने और इसमें और हम एक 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 चीज ये है कि दरमियान में सुन लें, चूंकि इस हलफ में ये बहुत बड़ी चीज होती है, तो हलफ में एडिटिंग मिक्सिंग से मुराद जो हमारा असल मैटर है उसकी बात है। अगर कोई मकतबे वाला अपना ऐड देता है, इश्तिहार देता है, किसी किस्म की कोई मिक्सिंग वगैरह किसी किस्म की काम, अगर आपको लफ्ज वहाबी अगर उसने आपके दिल को चुभन दी है तो हम तो हमने तो ऐसी बात की जो आपके घर के अंदर आपके लोग आपको उसी तरफ से और वो दरमियाने मुनाज़रा इंशाल्लाह उसका हो जाएगा कि किस तरह है या किसी किस्म की एडिटिंग हमने विजात की है कि मिक्सिंग एडिटिंग मुतलकन अगर कह दें आप तो जो इसको बनाने के लिए सीडी बनाने के लिए करनी पड़ती है जो वो यानी मकतबे वाले ये जो होते तो उस तौर पे तो हमने साथ विजात करके हमने किया है, हमने मुतलक नहीं किया कि उसमें फिर भी जय रह जाती है, तो हमने बिल्कुल विजात के साथ कर दिया। मैं ये मेरे हाथ में नहीं कि अभी गुफ्तगू शुरू नहीं मेरी मुनाज़रा रशीदिया है। इसमें एक चीज हमारे दोनों तरफ से दोस्तों के जैसे कि मेरे फरीके मुखालिफ के सदर साहब आपने ऐलान करवाया है, मैं मुनासिब समझता हूँ कि यहाँ पर जो क्योंकि फन है हम एक फन के तहत हमने ये गुफ्तगू करनी है तो यहाँ पर वाज़े तौर पर मौजूद है कि यम बगी यकून अल मुनाज़िरान मुतमातिलैन बि अल्लाह यकून अहदुमा फी गायत अल उलुव वल कमाल वलाखर फी निहायत अद्दनात वन नुकसान। मुनाज़िरैन दोनों का हम पल्ला होना बड़ा जरूरी है। मैं अपने फाजिल मुनाज़िर से गुजारिश करूंगा कि आप जरा अपने इल्मी हैसियत का तायुन फरमा दें ताकि ये जो एक उसूली सी बात है पता चले कि आप क्या हैं। ये सदर साहब नहीं मुनाज़िर साहब की बात, क्योंकि हम चाहते हैं कि बड़े प्यार और मोहब्बत से यानी अगर आप देखें मैं अपनी तायीन करता हूं, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह तमाम जो मुरव्वजा उलूम हैं मैं उनका उलूम और फनून का फाजिल हूँ। आप अपना तायुन फरमा दें, मैं तंजीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान का फाजिल फाजिल जाम रज़विया ज़ियाउल उलूम हूँ। आप अपना वजाहत फरमा दें ताकि पता चले कि मैं किसी जाहिल बंदे से तो गुफ्तगू नहीं कर रहा। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह चिश्तिया में हमारा मदरसा है वहां से मैंने फरागत हासिल की है, किताब सुन्नत का इल्म हासिल किया है, सूर पड़े हैं और साथ साथ मैंने पीएचडी की हदीस में। बोलिए फनून क्या आपने मुकम्मल फनून पढ़े हुए हैं? मुकम्मल फनून पढ़े हुए। चलो ठीक نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والاخره واعد لهم عذابا مهينا قال في المقام الاخر يا ايها الذين امنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم।
ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اله وصحبه يا سيدي يا حبيب الله معزز و محترم حاضرین و سامعین آج کی اس نشست میں میں اس چیز کا اظہار کرنا چاہوں گا کہ ہم اہل سنت و جماعت کا یہ نظریہ اور عقیدہ ہے کہ جو شخص بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضور کی بارگاہ میں ادنا سی گستاخی کا ارتکاب کرے ایسا شخص دائرہ اسلام سے خارج اور مرتد ہے اور دربار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی عظمت اور شان کا یہ عالم ہے کہ جس لفظ میں ذرہ برابر بھی شائبہ توہین و ایہام بے ادبی آتا ہو ایسا لفظ استعمال کرنا بارگاہ رسالت مآب میں حرام اور کفر ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اسی چیز کی وضاحت فرماتا ہے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین جس وقت حضور کی موجودگی میں اگر وہ بات کی وضاحت طلب کرتے کوئی بات انہیں دہرانا انہیں مقصود ہوتی تو عرض کرتے رائے لا یا رسول اللہ اے اللہ کے رسول ہماری رعایت فرمائیے اس لفظ کا ناجائز فائدہ اٹھایا دشمنان بارگاہ نبوت نے اور وہ اپنی زبانوں کو ٹیرا کر کے کہتے رعینا جس کا معنی بنتا ہے ہمارے چرواہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے صحابہ محبوب کے صحابہ کو حکم دے دیا اے میرے محبوب تو کہہ دے اور اللہ تعالیٰ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تقولوا رائنا میں اللہ تمہیں حکم دیتا ہوں کہ آج کے بعد تم نے رائنا بھی نہیں کہنا اگرچہ تمہارے کہنے میں کوئی گستاخی کا پہلو نہیں ہے معاذ اللہ تم میرے محبوب کے پیارے ہو لیکن میرے محبوب کے غلاموں تم نے بھی رائنا نہیں کہنا کیونکہ اس لفظ کو مس یوز کیا جا رہا ہے غلط استعمال کیا جا رہا ہے. اس سے پتا چلا ہر ایسا لفظ جس سے توہین کا ذرہ برابر بھی شائبہ بھی آتا ہو وہ لفظ بارگاہ رسالت میں استعمال کرنا توہین ہے. میں دعویٰ ہم نے کیا تھا کہ غیر مقلد اہل حدیث وہابی ذرا یہ لوگ بے ادب اور گستاخ ہیں اور میں بالکل کہتا ہوں کہ غیر مقلد وہابی یہ اللہ تبارک و تعالی کے گستاخ رسول اللہ کے گستاخ اور بے ادب میرے محبوب کریم کے صحابہ کے گستاخ اور بے ادب اور میرے رسول اکرم فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت کے گستاخ اور بے ادب اور اولیاء اعظام کے گستاخ اور بے ادب یہ ہمارا دعویٰ ہے اور اس پر میں انشاءاللہ اپنے آنے والے وقت میں اپنی بساط کے مطابق وقت کے اندر رہتے ہوئے گفتگو کرتے ہوئے دلائل آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. سب سے پہلے دلیل کے طور پر میں کتاب پیش کرنے لگا ہوں مسلک اہل حدیث کی معتبر شخصیت. آ جائے گا مولوی صاحب ابھی تو ابتدائے مولانا کیا سمجھتے آگے دیکھتے ابھی تو شروع ہی نہیں ہوا. صراط مستقیم مصنف شاہ اسماعیل دہلوی غیر مقلد وہابی حضرات کا پیر و مرشد ان کا بہت بڑا مولوی اور ان کے مسلک کا سرخیل اس کتاب کے اندر شاہ اسماعیل دہلوی نے میرے رسول اکرم فخر دو عالم کی بارگاہ میں ایسے لفظ استعمال کیے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک مسلمان سادہ سا علم رکھنے والا میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ ایسا عام سا مسلمان بھی ایسے لفظوں کو بولنا تو کجا وہ سننا بھی گوارا نہیں کرتا. اور اگر مجھے بارگاہ رسالت مآب کا تحفظ اور ان بے ادب اور گستاخوں کی گستاخیوں کا اظہار مقصود نہ ہوتا تو میں کبھی یہ لفظ اپنی زبان پر نہ لاتا.
वो इबारत क्या है सुनिए, ये देखिए किताब सिराते मुस्तकीम शाह इस्माइल देहलवी, इसका पेज नंबर है 118। इसमें शाह इस्माइल देहलवी साहब नमाज के अंदर आने वाले वसवसों के बारे में बहस करते हुए वो लिखते हैं कि जना के वसवसे से अपनी बीवी की मुजामियत का ख्याल बेहतर है। नमाज में जना का वसवसा आए तो उससे बेहतर है कि अपनी बीवी का ख्याल आ जाए। और शेख या इसी जैसे और बुजुर्गों की तरफ खा वो जनाब नबी पाक ही क्यों ना हो, अपने ख्याल को लगा देना अपने बैल और गधे की सूरत में डूबने से बुरा। मैं फिर ये कहना चाहूंगा, एक आम सा मुसलमान जिसके दिल में ईमान का जर्रा मौजूद है, वो इन लफ्जों को सुने कि नमाज में नबी का ख्याल गधे के ख्याल के बराबर नहीं, उससे भी बुरा। और इसको आगे दलील क्या दी, दलील क्या दी, आगे कहते क्या है, कहते उसकी वजह यह है कि जब नमाज में नबी का ख्याल आएगा तो यह नमाज में नबी का ख्याल आना ये बंदे को शिर्क की तरफ ले जाकर उसे मुशरिक कर देता है। इस इबारत के अंदर कई तरह की बेदबियां और गुस्ताखियां वाजे होती हैं। मैं आपके सामने ये बुखारी शरीफ पेश करने लगा हूं, इसका सफा नंबर 73 है। इस इबारत के अंदर जो सबसे ज्यादा गुस्ताखी है, पहले नंबर पे तो ये कि नबी बैल और गधे का इकट्ठा जिक्र किया गया, और नंबर दो नबी के ख्याल को गधे के ख्याल से बुरा करार दिया गया। मैं कहता हूं कि कोई मुसलमान जिसके दिल में, और मैं जो सुनने वाले हैं, चूंकि आज के इस मुनाजरे का फैसला मेरे सुनने वाले लोग करेंगे, मैं उनसे कहता हूं आइए ये हदीस शरीफ 73 नंबर पेज है बुखारी शरीफ, हजरत सैयद आयशा सिद्दीका सलाम अल्लाह अलैहा, आपके सामने सहाबा किराम ने यह बयान फरमाया। सवाल हुआ कि क्या क्या चीज नमाज को तोड़ देती है, यानी अगर नमाजी के आगे से गुजरा जाए तो क्या क्या चीज नमाज को काट देती है, तोड़ देती है। काला वकालू यकल वल इमार वल मरा, तो सहाबा में से कुछ ने कहा कि कुत्ता औरत और बिल, कुत्ता औरत और गधा, ये अगर नमाजी के आगे से गुजरे तो वो उसकी नमाज को ये चीजें तोड़ देती हैं। तो सैयद आयशा को ये बात बुरी लगी, क्यों, इसमें सैयद आयशा चूंकि औरत थी और औरतों का जिक्र गधे और कुत्ते के साथ इकट्ठा किया गया, तो आपने फरमाया लकत जहल तुमना किलाबा, और तुमने हमें कुत्ता बना दिया। अब कोई सैयद आयशा से पूछे उम्मुल मोमिनीन इन्होंने तो कुत्ता कहा ही नहीं आपको, इन्होंने तो इकट्ठा जिक्र किया। सैयद कायनात सैयद आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन, आपका यह एतराज, आपका यह जुमला लफ्ज उठाना, यह इस बात की दलील है कि अगर जानवरों के साथ इकट्ठा किसी जिंस का जिक्र किया जाए, उस जिंस की इंसल्ट है, तो नमाज के अंदर मुस्तफा करीम के ख्याल को इकट्ठा गधे और कुत्ते के साथ इकट्ठा जिक्र ही, गधे और बैल के साथ इकट्ठा जिक्र ही नहीं किया गया, बल्कि यह कहा गया नमाज में नबी का ख्याल गधे के ख्याल से बुरा है। इससे बड़ी गुस्ताखी और क्या हो सकती है। मैं अपने फाजिल मुनाजिर से कहूंगा कुरान और हदीस एक कोई दलील लेके आओ जिसमें यह वाज़े हो कि वाकई नमाज में कुत्ते और गधे के ख्याल से और बैल के ख्याल से नबी का ख्याल बुरा होता है। हमें इससे गरज नहीं है। और फिर मैं अर्ज करता चलूं गाजी नमाज में नबी का ख्याल आए तो ये उससे बुरा है, हालांकि मैं कहता हूं अगर कोई नमाजी नमाज पढ़े तो वो नमाज पढ़ते हुए कभी भी तसव्वुर मुस्तफा के बगैर नमाज पढ़ी। इसलिए कि जिस घड़ी वो नमाज पढ़ेगा, रफयतैन करेगा, हाथ उठाएगा, हाथ उठाएगा तकबीर तहरीमा कहते हुए कानों तक क्यों उठाए, वो कहेगा इसलिए कि रसूल ने उठाए हैं। ये किताब दे देना जरा मुफ्ती साहब जो आपने हवाला पेश किया।
قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. शरायत ऐसे आपने सुनी और शरायत में सुन्नी बरेलवी उलमा का ये दावा है कि गैर मुकल्लिद अहले हदीस मजहब गुस्ताख मजहब है और उनकी गुस्ताखाना इबारत की वजह से उन पर कुफ्र लाजिम आता है, ये इनका दावा है। और आप देखेंगे इम्तियाज साहब और दूसरे सामईन के मसलक अहले हदीस क्या है वो हम बयान करते हैं कि मसलक अहले हदीस असल में किताब और सुन्नत का नाम है, मसलक अहले हदीस किसी शख्सियत का नाम नहीं। यहाँ बात हो रही है कि अहले हदीस मसलक को इन्होंने गुस्ताख साबित करना, हमारी किताबों में से और इनकी किताबों में से हम ये बात साबित करते हैं कि मसलक अहले हदीस सिर्फ किताब और सुन्नत का नाम है और पूरे मुनाजरे में एक जगह पर भी मसलक अहले हदीस को ये गुस्ताख साबित नहीं करते। बहुत शौर सुनते थे पहलू में दिल का चीरा तो एक कतरा खून भी ना निकला। तो किताब हजरत साहब ने मसलक अहले हदीस के बारे में ये सुन ले, ये फतावा उलमा अहले हदीस है हमारे सामने। आप ये वापस कर लो, अभी एक मिनट, अभी देर, अभी देर से। मसलक अहले हदीस का बुनियादी असूल सिर्फ किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। राय क्यास इज्तिहाद और इजमा ये सब किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल के मातहत हैं, इरशाद खुदाबंदी है। इत्तबेउ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबेउ मिन दूनिही औलिया। असूल की बिना पर अहले हदीस के नजदीक अर्जी शऊर मुसलमान को हक हासिल है कि वो जुमला अफराद उम्मत के फतावा और उनके ख्यालात को किताब और सुन्नत पर पेश करे, अगर मवाफिक हो तो सर आंखों पर तस्लीम करे वरना तर्क कर दे। ये है मसलक अहले हदीस। फतावा उलमाए अहले हदीस जिल्द नंबर 2 और सफा नंबर 12। ये है फतावा सनाइया। अभी देते हैं यार, देते हैं, आप अभी अगला वाला है टाइम की बरकत बारे में और मसलक अहले हदीस के बारे में इनकी वजाहत भी बिल्कुल आया है कि मसलक अहले हदीस किताब और सुन्नत का नाम है। अब आइए उस हवाले की तरफ जो चाहे तेरा हुसन करिश्मा साज करे, हीयों को शीए बना दो और शीयों को हीए बना दो, ये जो चाहे तेरा हुसन करिश्मा साज करे, ये इनकी किताब है जिनसे इन्होंने हवाला पढ़ा है। उसके इब्तदा में ही ये बात लिखी हुई है कि पहला बाप तो शाह इस्माइल का है, दूसरा तीसरा चौथा बाप अब्दुल हई लखनवी का है, अब्दुल हई का है। देवबंदियों की किताब, देवबंदियों की किताब पेश करके अहले हदीस पर साबित करना चाहते हैं कि अहले हदीस जो है मसलक जो है गुमराह मजहब है, मसलक है। ये देखिए ये बोहतान है माला, ये ले लीजिए, ये तकवियत मौलाना इस्माइल और तकवियतुल ईमान, ये कादरी रिजवी कुतुब खाने से शाया हुई है। इसके सफा नंबर 47 पर भी ये बहस है कि ये किताब देवबंदियों की है या अहले हदीसों की है। ये मुनाजरा जंग मेरे पास पड़ा है जो बरेलवियों और देवबंदियों के दरमियान हुआ। एक तरफ हक नवाज साहब थे और दूसरी तरफ इनके अशरफ सियालवी साहब थे, वहां भी यही इबारत पेश की गई। अब ये देखिए ये इबारत दोनों फरीक वहां मानते हैं, कहते हैं ये मुनाजरा जंग है, कहते हैं ये इबारत मौलाना इस्माइल देहलवी या सैयद अहमद बरेलवी या मौलाना अब्दुल हई किसी की भी हो, हमें इसकी तायीन से गर्ज नहीं, हमें सिर्फ इससे गर्ज है कि उलमाए देवबंद की एक मुसलमा किताब। कहां गई वो सिराते मुस्तकीम दो उलमाए देवबंद की एक मुसलमा किताब। उन्होंने कहा इस पर बहस नहीं,
ये शाह इस्माइल के पहले बाब में है या अब्दुल हई के दूसरे और तीसरे बाब में है। कहते हैं कि शाह ये हमें सिर्फ इससे गर्व है कि उलमाए देवबंद की एक मुसलमा किताब के अंदर एक तरफ सरकार के ख्याल और तसव्वुर को रख कर दूसरी तरफ उसके मुताबिक गधे और बैल के तसव्वुर और ख्याल को जिक्र किया गया है। ये किताब किसकी है? सैयद अहमद की। इसके पहले बाब को लिखने वाला, तर्जमा करने वाला, उसकी जबान को नकल करने वाला पहला बाब लिखा है शाह इस्माइल ने, बाकी बाब लिखे हैं अब्दुल हई ने। जो इबारत उसने पेश की है वो अब्दुल हई की इबारत में मौजूद है, जो पक्का देवबंदी था। और इसके बारे में, शाह इस्माइल के बारे में भी ये इबारत, ये तहरीक आजादी, ये फिक्र, ये शाह मौलाना मोहम्मद इस्माइल सल्फी साहब ने ये लिखी है और उसमें उन्होंने इस पर ये लिखा है कि सैयद अहमद बरेलवी भी हनफी हैं और मौलाना अब्दुल हई भी हनफी हैं। शाह इस्माइल साहब ना इस किताब के मुसन्निफ हैं ना इसके मुतर्जम हैं। वो किताजिर कुतुब हजरात की होश उड़ी, उन्होंने शोहरत की वजह से किताब पर खामोश। आप देखो जी इम्तियाज साहब टाइम इधर रुक लो, जेने जेने बोले ने बार कटो बात हो रही है या ये कोई ताली हो रही है? आपने किया तो स्वतः आपको याद दिया है आपस में अच्छा बात सुना इधर एक मिनट बात सुना भाई। हेलो, जब आप बात कर रहे थे तो जोर से दोस्त हंसे थे, जब अभी कोई बात हो रही थी ये हंसे हैं, इम्तियाज साहब बात सुने या ये सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर माशाल्लाह दोनों तरफ से खत्म कर रहे आपस में जैसे वो बोल रहे थे मेरी गुफ्तगू के दरमियान बोलेंगे नहीं नहीं जब आप बोल रहे थे उस वक्त आपको याद जिस वक्त वो गुफ्तगू कर रहे थे तो आप दोनों आपस में मशवरा कर रहे थे। सुने मैं बात को खत्म करता हूँ। बात ये होती है कि किसी की तरफ ऐसे करो ना तो तीन अपनी तरफ बर्दाश्त करनी पड़ती है। जब मेरी गुफ्तगू के दौरान आपने किया तो उस वक्त याद नहीं आया था? नहीं, आप क्या थे? वो क्या थे? किस हदीस पर? अच्छा यार ये वो मैं आपसे वहीं से शुरू होगा ना, उसमें उन्होंने ये बात लिख दी कि शाह साहब के नाम और अहले हदीस होने की वजह से जमात अहले हदीस बदनाम हो गई, हालांकि उसमें उनका कोई कसूर नहीं था। ये हमारी किताब लिखी जा चुकी है, पहले ही देवबंदियों ने माना कि ये हमारी किताब है। हक नवाज जंगवी ने इनकार नहीं किया और बरेलवियों ने भी कहा कि ये देवबंदियों की मुसलमा किताब है, देवबंदियों की किताब उठाकर हमारे जिम्मे लगा। अब इसमें नुक्ता क्या है ये जरा देखें। इस नुक्ते की बहस भी हमारे इस्माइल सल्फी साहब ने की है। वो कहते हैं यहाँ वसवसे के बारे में ख्याल है कि वसवसा आए कौन सा बुरा है? वसवसे सारे बुरे हैं। गधे का वसवसा आएगा वो भी बुरा है, अगर नमाज में चूंकि अल्लाह के साथ ताल्लुक है, बंदगी है, उसमें नबी का वसवसा आए तो वो कहते हैं ज्यादा बुरा है। वो इस पर बहस कर रहे हैं, हमें उससे बहस पर कोई जरूरत नहीं। लेकिन उन्होंने जो ये कहा है कि ये बात इन्होंने कही है कि देखो जी मुकाबले में नबी को कितना नीचे कर दिया, यहां मुकाबला कर रहे हैं। मुकाबले की एक मिसाल
मैं अल अशबाब अल नजायर से देता हूं। कहते हैं लाओ नजर अल मुसल्ली इला मुसहफ वकरा आमिन हो फसदत सलातुहु। अगर कोई नमाजी कुरान को देखे और पढ़े उसकी नमाज फासिद हो जाएगी। ला इला फजिमरातिन बिशहवतिन, और शहवत के साथ किसी औरत की फर्ज देखे तो उसकी नमाज बातिल नहीं होगी। कुरान का मुकाबला औरत की फर्ज से करवा दिया। अगर यहाँ बैल का मुकाबला नबी से करवाते हो तो यहाँ तुमने कुरान का मुकाबला औरत की फर्ज से करवाकर कुरान को फर्ज से नीचे गिरा दिया। किताब किनकी? इनकी, हमारी नहीं है। लिहाजा ये जो बात इन्होंने कही है ये है मेरे हाथ में बिहार शरीयत किताब। बिस्मिल्लाह, बिहार शरीयत में वो लिखते हैं गैर मुकल्लदीन कहते हैं ये भी वहाबियत की ही एक शाख है। जो चंद बातें जो हाल में वहाबिया के अल्लाह नबी अकरम और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बकी गैर मुकल्लदीन से साबित नहीं। माशाल्लाह, में दोनों शरीक हैं, काफर हैं। इन हाथों इस पर बहस नहीं, ये हमारी बात में टाइम रोको जरा। जी जी, ये हमारी बात में रोकेंगे बोलेंगे नहीं, मैं बात में नहीं बोलूंगा और ये इनकी मेरी बात में ये ठीक है। ये कह सकते हैं कि दो लाइनें आगे पढ़ दो, लेकिन इन्होंने ये जो ऊपर से वो लगाई है ना कि काफ़र है, देखो यहाँ बात ये हो रही है कि गैर मुकल्लदीन से गुस्ताखी साबित नहीं। इन्होंने का दावा था कि गुस्ताख है गैर मुकल्लदीन, मजहब जो है हदीसों का गुस्ताख मजहब है। इनके अपने मौलवी कह रहे हैं कि इनसे गुस्ताखी साबित नहीं, से गुस्ताखी साबित है। बाकी अकायद की बात हम कर लेंगे। ये मकालात न इधर उधर की तू बात कर ये बता के काफिला क्यों रुका न इधर उधर की तू बात कर ये बता के काफिला क्यों लुटा मुझे राहजनों से गर्ज नहीं तेरी राहबरी का। मौलाना साहब मिठा मिठा आप हफ्ते कोड़ा कोड़ा थू थू। अगर शाह इस्माइल देलवी के साथ आपका ताल्लुक नहीं है तो उसकी इबारतों का जवाब क्यों दे रहे हैं। रह गई बात मुनाजरा जंग की, आपने कहा वहां पर तो उन्होंने यही कहकर जान छुड़ाने की कोशिश की थी। हमारी बहस यहाँ हमारा जो झगड़ा है वो अभी मुतकल्लिम में नहीं कलाम में है। ये क्या उधर इबारत का आप दिफा कर रहे हैं और साथ साथ कह रहे हैं कि जी शाह इस्माइल देहली ने लिखी, वो तो अभी अभी मैं आपकी अपनी किताबों से दिखाऊंगा कि शाह इस्माइल कौन है, सिराते मुस्तकीम किसकी है मौलाना, किधर की बात कर रहे हैं। बात दरअसल यहां पर ये है, मैं फिर कहना चाहूंगा असल हमारा झगड़ा इस इबारत में इसे कता नजर कि सैयद अहमद ने लिखा है, ये इबारत सैयद अहमद ने लिखी है, ये शाह इस्माइल देहली ने लिखी है। हम इस मसले में लगे हुए हैं कि आया ये इबारत गुस्ताखी है या नहीं है, मुझे क्या बताओ, बताइए ये इबारत गुस्ताखी है या नहीं। ये क्या उधर हाथ भी पकड़ते हो और धक्का भी देते हो, शाह इस्माइल देहली का दिफा भी करते हो और उससे जान भी छुड़ाते हो। आओ, तुमने कहा कि जनाब अशरफ सियालवी साहब ने उन पर एतराज किया, मौलाना साहब जरा ये देखें, ये मेरे हाथ में आपके बहुत बड़े आलिम सनाउल्लाह अमृतसरी साहब, ये उनकी किताब है। ये लिखते हैं कि आगे चलकर शाह वलीउल्लाह का सिलसिला दो शाखों में मुनकसिम हुआ। एक शाख हजरत मियां साहब मौलाना नजीर हुसैन मरहूम की बनी और दूसरी मौलाना अहमद अली साहब सहारनपुरी की। सफा नंबर 412 जिल्द अव्वल। मौलाना सैयद नजीर हुसैन के शागिर्दों की शाख तो अहले हदीस के लाए और मौलाना अहमद अली साहब की शाख में मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोई कासिम ननौतवी ये देवबंदी बने। पुत्र हो, इसलिए उन्होंने कहा था मैं इससे गरज नहीं कि देवबंदी हदीस है, पिछू एक पीछे से एक है। किताब का नाम फतावा सनाइया। और रह गई बात यह कि सिराते मुस्तकीम किसे जान नहीं छुड़ा सकते हो, हालांकि हमारा भी ये मबहस नहीं है
کہ صراط مستقیم کس کی ہے؟ ہم تو باس کر رہے ہیں عبارت پر جس کا دفاع آپ کے مولویوں نے کیا, دفاع کیا, ہم تو اس بات میں کر رہے ہیں. لوگوں سنو, اتنا بڑا ظلم, مصطفیٰ کریم کے خیال کو گدے سے برا قرار دیا جا رہا ہے اور آپ لوگوں نے سنا مولوی صاحب نے اپنی زبان سے کہا کہ نماز میں نبی کا وسوسہ زیادہ برا ہے. آپ لوگوں نے سنا زیادہ نبی کا وسوسہ زیادہ برا ہے. اور یہ تو ابھی ریکارڈنگ جو چل رہی ہے, آپ جھوٹ نہ بولیں کیونکہ دیکھنے والے اس سیڈی کو پیچھے کر لیں گے. فیصلہ لوگوں نے کرنا ہے. بات اب یہ میں کرنے لگا ہوں کہ ہماری بات اس میں کہ نماز میں نبی کا خیال گدے کے خیال سے برا ہے. لوگوں آؤ صحابہ کی زندگی کو دیکھتے ہیں, صحابہ کرام کی زندگی کی نمازیں کیسی ہوتی تھی. اس لیے میں کہتا ہوں صحابی کو مانو, بھابی کو اس کی وجہ کیا ہے. آؤ کریں گے میرے ہاتھ میں, یہ بخاری شریف ہے, بخاری شریف میرے مصطفیٰ کے پیارے صحابی, صحابی رسول, صفحہ نمبر 105 جلد نمبر 1, حضرت خباب بن الارض رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال ہوا کہ اکان النبی یقرأ فی الظہر والعصر, اور حضور عصر اور زہر کی نماز میں قرات کرتے تھے؟ قالا نہم, انہوں نے فرمایا ہاں. سبحان اللہ. قل تو راوی کہتے ہیں بے ای شین کنتم تعلمون, تمہیں کیسے پتا چلتا تھا کہ حضور قرات کر رہے ہیں؟ تو کیا کہتے ہیں؟ قالا بی استراب لحیت ہی, وہ ہم نماز پڑھتے تھے ہماری نظریں بدعا کے مکھڑے پر ہمیں پتا چل جاتا تھا کہ مصطفیٰ کریم قرات فرما رہے ہیں. ہمارا جھگڑا اس میں ہے کہ یہ عبارت گستاخانہ ہے یا نہیں. ادھر کہتے ہو ہمارا نہیں ہے, لگا فتوا اگر تمہارا نہیں ہے اور جا یار سید احمد کا ہے نا, سید احمد نے لکھی ہے, لگاؤ فتوا, کہہ دو یہ بھارت کفری ہے, جھگڑا ادھر ہی ختم کر, کہہ دو یہ بھارت کفری ہے. مولوی صاحب اکھا میں لاؤ سنیو, کہہ دو یہ بھارت کفری ہے. وہ بعد میں ہم دکھائیں گے کہ سید احمد کون ہے, وہ میں بعد میں دکھائیں گے سید احمد کون ہے. آؤ سنو, یہ انہوں نے اعتراض, مولوی صاحب آپ کو بڑی تکلیف ہو گئی تھی کہ جب میں نے ان بھائی صاحب نے بھابھی آپ کو کہہ دیا تھا, آپ کے خود سنا اللہ صاحب کہتے ہیں, خود کہتے ہیں کہ جو سید احمد کے ماننے والے ہیں, کون جی؟ سید احمد کے ماننے والے ہیں. یہ جو وابی کا لفظ ہے یہ اہل حدیثوں کے ساتھ لگ گیا ہے. مولوی صاحب وابی کا لفظ اہل حدیثوں کے ساتھ لگ گیا ہے, وہ تو میں نہ ثابت کیتا تھا, پھر کر لے. آؤ اب میں دکھاتا ہوں کہ صراط مستقیم یہ کس کی ہے. یہ آپ نے بہار شریعت کا غلط حوالہ پیش کیا, جان نہیں چھوڑ سکتی. میں دکھاتا ہوں, سنو. جو حال میں وابیہ نے اللہ عز و جل, حال میں یہ جس کو مصنف لکھ رہا ہے, حال میں وابیہ نے وابی کہا کہ وابی تسی ہو کہ نہیں ہو, اے مولوی یہ بارش کے سفر میرے کام, یہ کہتے ہیں کہ حال میں وابیہ نے, اور وابی مان گیا کہ اسی بھی وابیاں, حال میں وابیہ نے اللہ عز و جل اور نبی اکرم کی شان میں جو گستاخیاں بکی ہیں غیر مقلدین سے ثابت نہیں, باقی تمام عقائد میں دونوں شریک ہیں, اور ان کے حال برداشت, ان کے حال اشد دیوبندی کفروں میں وہ یوں شریک ہیں کہ ان پر قائلوں کو کافر جاننے اور ان کی نسبت حکم ہے کہ جو ان کے کفر میں شک کرے وہ بھی خاموش پہ آپ بیٹھے ہیں. آپ کون ہیں؟ بات یہ ہے, بات برداشت کرو نا, بات یہ ہے کہ یہ میرے ہاتھ میں یہ کتاب ہے آپ کی, یہ اشاعت سننا وابی نہیں ہے, یہ انگریزوں سے, یہ چٹھی نمبر کتنی ہے ذرا اس کو تو دیکھو میری جان, یہ چٹھی نمبر کتنی ہے 1857 3 دسمبر 1886 انگریزوں کو درخواست دے کر تم نے کہا سانو لوگ بھابی کہہ کے مار چھڈیا نے, ساڈا نام لیا حدیث رکھو. ہمارا اختلاف مصطلح ان اہل حدیثوں سے نہیں جن کو محدثین کہتے ہیں, ہمارا اختلاف انہ وابیاں نہ لے, انہ گستاخاں نہ لے. اگلی بات یہ کہ صراط مستقیم کس کی ہے, آ سنے پھر دل تے ہاتھ رکھی. یہ انہوں نے کہا تھا نا صراط مستقیم نہیں ہماری,
ये मेरे हाथ में किताब मौजूद है फतावा सनाइया, सफा बता दीजिएगा। ये फतावा सनाइया मैं दिखाता हूँ, ये दिखाता हूँ, और ये इन्होंने कहा ना कि ये सफा सफा जी दिखाता हूँ, फतावा सनाइया सफा 97 लिखते हैं इनकी तस्नीफ इलावा तकवीयत ईमान के और सिरात मुस्तकीम और मनसब इमामत के दूसरी भी है। ये हयात तैयबा तवज्जो जी दिखाते हैं, ये हयात तैयबा, ये लिखने वाले मिर्जा हैरत देहलवी, ये शाह इस्माइल देहलवी की जिंदगी के हालात पर सबसे मबसूत और सबसे जामे किताब है। इसमें वो मौलाना साहब उनकी तसानी मिर्जा हैरत देहलवी हयात तैयबा सफा नंबर 360 उस पर वो जहां उनकी किताबों का जिक्र करते हैं वहां लिखते हैं आपकी तीसरी किताब आपकी सिराते मुस्तकीम है गो वो सैयद अहमद के नाम से मंसूब है मगर दरअसल ये प्यारे शहीद की लिखी हुई है, प्यारे शहीद की लिखी हुई है, प्यारे शहीद की लिखी है तहरीके अल हदीस किताब तहरीके अल हदीस। इनकी जहां लिस्ट लिखी है किताबें कौन कौन सी लिखी वहां पर लिखते हैं यक रोजा अबकार सिराते मुस्तकीम लावा थे कैमरा वाह पता चले लावा वाकया तुम्हें ये दिखाए ने ये किताब है तारीखे अले हदीस मीर इब्राहिम मीर सियालकोटी आपका बहुत बड़ा आलिम और मुनाज़िर है मुझे उसकी किताब सफा नंबर 470 इसके ऊपर जहाँ ये लिस्ट लिखी है ना कि उसने कौन कौन सी किताबें लिखी हैं वहां पर लिखा है कि सिराते मुस्तकीम भी उनकी तसनीफ है। पांच इनकी मोतबर किताबों के वाले दिए। इसके अलावा दिखाओ जरा मुझे वो फतावा नजीरिया भी दिखाओ। फतावा नजीरिया में दो जगह पर लिखा है सिराते मुस्तकीम सैयद शाह इस्माइल देहलवी की है। और फिर सुनो आखिरी बात, हमारे इससे गर्ज नहीं कि सिराते मुस्तकीम किसने लिखी है, हमें इससे गर्ज है जो इबारत लिखी है ये कुफरिया है। फतवा लगाओ इस पर और हमारी शर्तों में ये मौजूद है कि आपको हुक्म शरी वाज़ह करना होगा। शर्त पढ़ो सदर साहब, शर्त पढ़ो, शर्तों में मौजूद है। ठीक है, ये मैं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, फलादर बोल रहे हैं, मुझे खत्म किया जी, पहली गल एक गल मेरी सुन लो, मैं जिहड़ी गुफ्तगू कीती सी कि तुसी गुफ्तगू जिस तरीके दा भी मर्जी करो सुनो ना एक मिनट, माँ भैन की गल नहीं ना, अच्छा सुनो ना, तुसी दो दफा होए कितना बड़ा दुख हुआ है हमारे रसूलुल्लाह को कहें कि उनका ख्याल नमाज में गधे से बुरा है, क्यों न कहें। अच्छा अच्छा सुने जी एक मिनट बात, एक मिनट सुने एक मिनट शाह साहब, जो बात तय थी आपने इतना वक्त अभी जाया कर दिया है, शुरू करें इस तरह एक मिनट मेरी बात सुने जी, जुबान को
हेलो मौलाना साहब, मौलाना साहब मैं बात कर रहा हूँ, आप मेरी सुने मेहरबानी करें, बैठे हुए हैं आपकी वजह से ना, आपका अंदाज थोड़ा सा जरा ना, आप थोड़ा सा आस्था बोला करें। अच्छा शाह साहब, इस तरह कि पहले ये बात मैंने की थी कि आप दोनों गुफ्तगु से आप देखे ना, ए करते हैं, ओए करते हैं, ऊंचा बोलते हैं, नीचा बोलते हैं, अब मुनाज़रे में बार बार हम उसमें वो नहीं कर सकते। अब जिस तरह उन्होंने बात की, आप थोड़ी और सख्त करें। नहीं नहीं नहीं, सुने ना, एक एक मिनट, वो ये होगा कि हमारे दो जो बंटे होंगे ना, उसमें ऐसा माहौल आप बना देंगे कि मुनाज़रा हमारा ना हो अगला। नहीं नहीं, उसको आराम से प्यार से ये बात नहीं हो सकती। आप पोलाइट तरीके से बात कर रहे हैं, लोग देखेंगे ये उलमा बोल रहे हैं या कोई बदमाश बोल रहे हैं। यार बात सुना, रिकॉर्डिंग हो रही है ना, एक मिनट, जज आपकी रिकॉर्डिंग है, आपकी जो सीडी है ना, वो जज है, लोग सुन रहे हैं। ये कोई तरीका नहीं क्या, बार बार हम उठ गए, लोग शुरू कर दें। अगर इसमें क्या मोहब्बत ना, चले ठीक है जी, ओटीए ना बोलन पीछे, ए दो जने शुरू करें ना, मुनाज़िर करें, सदर मुनाज़िर मामल आपस में भी बोलन ते साडे नाल भी बोलन, ठीक, पिछले बोलन के शोर नहीं बोलते, पिछले कोई ना बोले, आप शुरू करें, ठीक है, लेकिन सुने ना, अगर बार बार कुछ इस तरह शुरू कर देता है कि जनाब आगे हो गया, तो फिर तो चल ही नहीं सकेगा, टाइम जाया होगा, रात हो रही है। एक गल नहीं सी के ओए तो ए नहीं करना, देखो गल तो नहीं, देखो शायद, हेलो शबीर चुप करो यार, एक मिनट, शायद अगर खिलाफ वर्जी टाइम जाया हो रहा है, नहीं सुनो ना, ये शरायत की खिलाफ वर्जी नहीं सी कि ओए ओए क्यों क्या ओए नहीं, मैं और दसन लगा हूं, नहीं शरायत सुनो ना, पहली बात साहब, एक मिनट मेरी साहब, मेरी बात सुन रहा है, क्या सुन रहे हैं आप, क्या एक मिनट मेरी बात सुन रहे हैं, मैं चाहता हूं शुरू कर बताता हूं, ये किताबें तो दे दे, ये मेरी किताब है, ठीक है जी, दूसरी तारीख है, लिख दे, दोबारा आप मुझे मुखातिब नहीं करेंगे अनीप कुरैशी साहब, हेलो दोबारा मुझे मुखातिब नहीं करेंगे, जो मुतमद है उनके हवाले पेश करने हैं ये मुनाज़रा जंग, इस पर मैं हवाला दोबारा पेश करता हूँ, कहते हैं कि इस्माइल देहलवी इमाम है उलमाए देवबंद का, उलमाए देवबंद का इमाम है, इसका माना यह हुआ कि आप एक ऐसे आदमी की बात पेश कर रहे हैं जिसको आप देवबंदी भी मानते हैं, आपने कुछ हवाले ऐसे दिए कि आपका, आपके लोग भी कहते हैं ये अहले हदीस, देवबंदी भी कहते हैं ये देवबंदी, तो मोतमद अले उलमा तो बना ही ना, वो तो तब बनेगा जो बिल इत्तिफाक अहले हदीस हो, जब आपके बरेलवी मौलवी भी कहें कि ये देवबंदी है तो ये देवबंदी है, कौन ये शाह इस्माइल सैयद अहमद, और मैंने जो पॉइंट लिखा था वो देखें, मेरे ख्याल में खामोश मेरा, देखो मैंने जो किताब ली थी इनसे, इनके घर की किताब।